देखो, जब भी कोई तुमसे बात करना चाहता है तो धीमे रिप्लाई ही सही, लेकिन जवाब दे दिया करो। और अगर तुम्हारा मन नहीं करता बात करने का तो उसे सीधे बोल दो। उसे ऐसे इग्नोर मत करो। उसके मैसेजेस को सीन पर छोड़कर मत चले जाओ। वो यही सोचता रहता है कि उसने कुछ गलत तो नहीं लिख दिया, और हो सकता है उसे सिर्फ तुमसे ही बात करके अच्छा लगता हो। वो कितनी कोशिश करता है ये तुम्हें दिखता ही होगा। तो रुका ही सही, लेकिन जवाब दे दो। अगर बात करने का मन नहीं है तो नॉट इंटरेस्टेड बोलकर हमेशा के लिए बात खत्म कर दो। मजे मत लो यार, हो सकता है वो सच में अकेला हो और तुम्हारे अलावा उसके पास कोई और बात करने वाला ना हो। तुमसे इंस्टेंट रिप्लाई की उम्मीद नहीं है उसे, बस जब वक्त मिले तब सही। उसे तुम्हारी बहुत फिक्र रहती है।